बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सिल्विया प्लेथ, द बी मीटिंग। फर्स्ट ऑफ ऑल रीडिंग, हु आर दीज पीपल एट द ब्रिज टू मीट मी? दे आर द विलेजर्स, द रिएक्टर, द मिडवाइफ, द सेक्सटन, द एजेंट फॉर बीज। इन माई स्लीवलेस समरी ड्रेस I have no protection, and they are all gloved and covered. Why did nobody tell me? They are smiling and taking out veils tucked to ancient hats. I am nude as a chicken neck. Does nobody love me? Yes, here is the secretary of bees with her white shop smoke buttoning the cuffs at my wrists and the slit from my neck to my knees. Now I am milkweed silk. The bees will not notice. They will not smell my fear, my fear, my fear. Which is the rector now? Is it that man in black? Which is the midwife? Is that her blue coat? Everybody is nodding a square black head. They are knights in wizards, breastplates of cheesecloths, knotted under the armpits. Their smiles are, their voices are changing. I'm led through a bean field, stripes of tin foil, winking like people. Feather dusters fanning their hands in sea of bean flour. Creamy bean flowers with black eyes and leaves like bowed herds. Is it blood clots? The tendrils are dragging up the stream. No, no, it is scarlet flowers that will one day be edible. Now they are giving me a fashionable white star Italian hat and a black veil that molds to my face. They are making me one of them. Is it the hawthorn that smells so thick? Hawthorn, hawthorn that smells so sick. The barren body of hawthorn etherizing its children. Is it some operation that is taking place? Is it a surgeon my neighbors are waiting for? This operation in a green helmet, shining gloves and white suit. Is it the butcher, the grocer, the postman, someone I know? I cannot run. I'm rooted and the gorse hurts me. With its yellow purses, its spiky armory, I could not run without having to run forever. The white hive is snug as a virgin, sealing off her brood cells, her honey, and quietly humming. Smoke rolls and scurves in the groove. The mid of the hive thinks this is the end of everything. Here they come, the outriders on their hysterical elastics. If I stand very still, they will think I am cow parsley. A gullible head untouched by their animosity. Not even noting a personage in a hedgerow. Hedgerow. The villagers open the chambers. They are hunting the queen. Is she hiding? Is she sitting honey? She is very clever. She's old, old, old. She must live another year and she knows it. While in their finger joint cells, the new virgins dream of a duel they will win inevitably. A curtain of wax dividing them from the bride flight. The upflight of the murderess into the heaven that loves her. The villagers are moving the virgins. There will be no killing. The old queen does not show herself. Is she so ungrateful?
I am exhausted. Pillar of white in the blackout of knives, I am the magician's girl who does not flinch. The villagers are untying their disguises, they are shaking hands. Whose is that long white box in the grove? What have they accomplished? Why am I cold? So, first of all, पहली बात जो ब्रेन में रखनी है वो ये है कि इसकी हर लाइन आपको समझ नहीं आनी. जी सर, ऐसे ही है. बिकॉज मोस्ट ऑफ द आइडियाज आर पर्सनल आइडियाज. दूसरी बात, यू आर नॉट रीडिंग अ हैंडमेड और ब्रेन मेड समथिंग पोएट्री. आप हैंडमेड या ब्रेन मेड पोएट्री नहीं पढ़ने जा रहे, बल्कि आप किसी इंजर्ड सोल की रिफ्लेक्शन पढ़ने जा रहे हैं कि किसी इंजर्ड सोल के अंदर, जख्मी सोल के अंदर, बैटर्ड माइंड के अंदर क्या क्या चीजें चल रही हैं, आप उसको देखने जा रहे हैं. सो इसलिए बहुत सारे आइडियाज पर्सनल हो जा रहे हैं. सिल्वियो ब्लेस से आप ऑलरेडी वाकिफ हैं, उसके मिजाज से और उसकी लाइफ से. पूरी पोएम एक इवेंट पर मबनी है और वो इवेंट ये है कि सिल्विया प्लेथ की टेड ह्यूज से शादी है, बच्चे भी हैं. टेड ह्यूज ने एक नया अफेयर बनाया है विवेल से जो अफेयर बनाया है, फिर विवेल से उसने शादी की है. शादी में कौन कौन लोग मौजूद होते हैं? मिडवाइफ, कोई बड़ी औरत मौजूद होती है उसके अंदर, कोई रिएक्टर पादरी मौजूद होता है, कुछ सेक्सटन मौजूद होता है, केयर टेकर मौजूद होता है, कुछ लोग शामिल होते हैं और वो पुरानी वाली औरत को रिप्लेस कर रहे हैं किससे? एक नई औरत से, विवेल से. यानी कि इस पोइम के अंदर वो इंसिडेंट जो हुआ है कि सिल्विया प्लेथ की जगह एक और औरत ने ले ली है टेड ह्यूज के घर में, उसको एक्चुअली ड्रामाटाइज किया गया है पोइम में. बेसिक पिवट या बेसिक फाउंडेशन यही है. अब एक वैमन इस पूरी पोएम में क्या है, इस पूरी पोएम में उसने कहा है कि बी बॉक्स है, एक बी बॉक्स के अंदर एक क्वीन बी हुआ करती है. क्वीन बी बड़े साइज की होती है, उंगली जितनी बड़ी होती है, मोटी होती है कीड़े की तरह, और उसके गिर्द ही सारी बड़ी बाकी बीज जो हैं उसके गिर्द ही बनाती रहती हैं और हाइव बनाती हैं. क्लियर? अब ये क्वीन बी जब ओल्ड हो जाती है तो इस क्वीन बी को बाहर फेंक दिया जाता है और उसकी जगह पर एक यंग क्वीन बी रखी जाती है ताकि बाकी तमाम बीज अच्छा काम करें और उसके साथ मेट करें, उसके साथ रहें. यानी कि फॉर द हेल्थ ऑफ हाइव, छत्ते की सेहत के लिए ज़रूरी है कि क्वीन बी रिप्लेस की जाए. अब उसने सिर्फ ये बताया यहाँ चंद एक लोग हैं, एक छोटा सा जंगल है, उसमें वो बॉक्स रखा हुआ, भी बॉक्स उसके अंदर वो बी मौजूद है, क्वीन बी, और उस क्वीन बी को सारे मिलकर रिप्लेस कर रहे हैं और ये सीन सिल्विया प्लेथ देख रही है. ठीक है, असल में पोएम में उसने ये बात की गई है, लेकिन दर हकीकत ये सिल्विया प्लेथ ने ऑटोबायोग्राफिकल बात की है, अपनी रिप्लेसमेंट की बात कर दी है. आई होप यू विल अंडरस्टैंड वेल. Who are these people at the bridge to meet me? ये ब्रिज के ऊपर कौन लोग हैं जो मुझसे मिलने के लिए आए हुए हैं? ब्रिज के ऊपर मिलना, ब्रिज सस्पेंडेड है और ब्रिज के ऊपर हमेशा इंसान के एहसास, फीलिंग्स वो नहीं होती जो ज़मीन पर होती हैं. ज़मीन पर इंसान ज़्यादा कॉन्फिडेंट और सॉलिड होता है, ब्रिज के ऊपर इंसान इतना कॉन्फिडेंट एंड सॉलिड नहीं होता. तो सिंबल मिल गया, सिल्विया प्लेथ किसी से जब मिल रही है ब्रिज के ऊपर, इट्स मीन दैट कोई हॉरर भी मौजूद है, कोई ऊंचाई से नीचे देखने वाला जाविया भी मौजूद है, उसके अंदर कोई शक डाउट भी मौजूद है, कोई खौफ अनजाना मौजूद है के मजबूत होने के बावजूद हैंड इंसान की बनाई हुई चीज़ों के ऊपर, जो कि जिसमें डाउट भी है कि गिर सकती है, वहाँ पर सिल्विया प्लेथ किसी से मिल रही है. दे आर द विलेजर्स,
ये विलेजर्स हैं, कॉमन लोग हैं, आम समझ बूझ के लोग हैं, इनके अंदर वो समझ बूझ नहीं है। माना कि तेरे दिल में कोई और मकीन है, तू फिर भी मेरा गम है, अकीदा है, यकीन है। मैं जबर के सजदों से कहीं टूट ना जाऊं, ऐ पत्थर के खुदाओ मेरी शीशे की जबी हैं। तो ये विलेजर्स जो हैं, ये पत्थर हैं, फूल हैं, कॉमन हैं, आम सती सोच के आमियाना लोग हैं। तो इनके उसे रिप्रेजेंट कर दिया कि दे आर विलेजर्स, मैं इनसे मिल रही हूँ ब्रिज के ऊपर। सो ब्रिज के ऊपर होना, विलेजर्स के साथ मिलना, ये अब दो तीन चीजें सिंबलाइज कर जाती हैं। द रिएक्टर, शी इज नॉट श्योर कि ये कौन है, बिकॉज उन्होंने वेल पहनी हुई है, कपड़े इस तरह के पहने हुए हैं। कहता है, वो कहती है, एक तो कलर्जी मैन लगता है, रिएक्टर है, पादरी है, शादी में भी पादरी हुआ करते हैं, मिडवाइफ दाई है, एक दाई बच्चे जो नर्स टाइप होती है, या हाँ स्पेशल नर्स कहते हैं जी। अच्छा, तो ये मिडवाइफ है, द सेक्सटन और चर्च का केयर टेकर भी है, द एजेंट फॉर बीस, और शायद ये बीस के एजेंट हैं। चलें जी, इन माय स्लीवलेस समरी, और मेरे कपड़े जो हैं वो शॉर्ट हैं, मेरी बाजू नंगी हैं, आई हैव नो प्रोटेक्शन, मेरे ऊपर कोई प्रोटेक्शन नहीं है, बिकॉज आई एम नेचुरल। और जो शख्स नेचुरल होगा उसको माशरा ज़्यादा क्रिटिसाइज करेगा, उसको बीज डस लेंगी, उसको ख्वाहिशात की बीज डस लेंगी, उसको उस हाइव की बीज डस लेंगी जिस हाइव के अंदर जाकर क्वीन बी रिप्लेस हो रही है। एंड दे आर ऑल ग्लव्ड एंड कवर्ड, और उन तमाम लोगों ने अपने आप को छुपा रखा है ग्लव्स में और कवर्स में। वाई डिड नो बॉडी टेल मी, मुझे कोई क्यों नहीं बताता कि ये कौन है। सो यहाँ पर हमेशा राइटर अपनी पोइम के अंदर ऐसी सिचुएशन में कंफ्यूज रहती है, जैसे कि अराइवल ऑफ द बी बॉक्स में जू ही बॉक्स आया तो शी वॉज कन्फ्यूज अबाउट द शेप ऑफ द बॉक्स। अब यहाँ पर फिर दोबारा वो कन्फ्यूज है और कहती है कि मुझे कोई क्यों नहीं बताता कि ये कौन लोग हैं, क्या ये रिएक्टर है, क्या ये सेक्सटन है, क्या ये मिडवाइफ है। दे आर स्माइलिंग, वो मुस्करा रहे हैं, दैट इज हिपोक्रेटिक स्माइल इज ओवर देयर, एंड टेकिंग आउट वेल्स, और वो अपने नकाब चढ़ा रहे हैं, अच्छा नकाब उतार रहे हैं, टक टू एंशिएंट हैट्स, वो नकाब जो कि उनके कदीम हैट के साथ जुड़ा हुआ था, एंशिएंट हैट्स, उन्होंने सरों के ऊपर एक्स्ट्रा जो चीज़ रखी हुई है वो क्या है, हैट है, ये हैट उनकी प्रोटेक्शन भी है, ये हैट उनको बचाती है नेचुरल चीज़ों से, ये हैट बहुत एंशिएंट है, कन्वेंशनल है, रिवायती है, मेल डोमिनेंट है, कदीम रिवायात को उन्होंने अपने ऊपर चढ़ा रखा है, 2000 साल पहले की रिवायात, वो हैट एंशिएंट है, ओल्ड नहीं है, कदीम। तो इन लोगों के बदोबाश, रहन सहन, खान पान, इनके मॉरल्स, इनके तरीक़ाकार, इनकी तमाम कल्चर जो है इन लोगों का, वो एंशिएंट है, कदीम है, पुराना है। और ये पुराने लोग हैं, इन्होंने अपने आप को बीज के स्टिंग से बचाने के लिए खौल चढ़ा रखे हैं, मज़हब के लिबादे चढ़ा रखे हैं, और ये बचना चाहते हैं नेचुरल स्टिंग से, कुदरती स्टिंग से इन्होंने तहफ़, लेकिन मैं तो नेचुरल मूड में हूँ, मेरी तो समरी है, मेरे तो बस कल्चर है थोड़ा सा समरी, मैंने थोड़े से कपड़े पहने हुए, इट्स मीन दैट मैं कन्वेंशनल हूँ, लेकिन मैं इतनी नहीं हूँ जितने ये हैं। इन्होंने तो टोटल वेल का, ये तो हिपोक्रेट है टोटल, मैं टोटल हिपोक्रेट नहीं हूँ, मैंने थोड़े से कपड़े पहन रखे, थोड़ी सी मैंने कवरिंग की है इन लोगों के लिए, अदरवाइज तो मैं नेचुरल हूँ, न्यूड हूँ, आई एम न्यूड एज अ चिकन नक, डज नोबडी लव मी, मैं बिल्कुल नंगी हूँ, ऐसे में नंगी हूँ जैसे कि चिकन नक, जैसे कि चूजे की गर्दन होती है, डज नोबडी लव मी, क्या मुझसे कोई मोहब्बत नहीं करेगा। तो यहाँ पर एक इंतहाई इनोसेंट बात की है, और इंतहाई मतलब पुअर उसने अपना इम्प्रेशन दिया है
कॉन्फिडेंस उसका इंतहाई लूज़ है और उसने माशरे में अपनी अपनी वैल्यू बताई, अपना स्टेटस बताया है कि मेरा स्टेटस इतना है जितना कि चिकन नेक होते हैं, इंतहाई नाजुक, इंतहाई कमज़ोर और इंतहाई नेचुरल, इंतहाई फ्रेश। और मुझे ये तमाम लोग ये कहती है डज़ नो बॉडी लव मी, तो ये बहुत बड़ा सेंटेंस है सिलिया प्लेथ की लाइफ का कि उसको वो मोहब्बत जो चाहती थी वो नहीं मिली। येस हेयर इज़ द सेक्रेटरी ऑफ बीज, हाँ यहाँ पर बीज का सेक्रेटरी मौजूद है विद हर वाइट शॉप स्मोक, जिसने वाइट कलर के स्मोक कपड़े पहने हुए हैं। भाई यहाँ पर एक बीज कैसे, कोई और आदमी मौजूद है। बटनिंग द कफ्स एट माई रिस्ट्स, वो मेरी रिस्ट के ऊपर, मेरी कफ के ऊपर, कलाइयों पर वो बटन दे रहा है, कफ के बटन बंद कर रहा है। एंड अ स्लिट फ्राम माई नेक टू माई नीज, और वो जिप बंद कर रहा है मेरी डोंगरी की, लॉन्ग कोट इसे पहनाया गया है, कफ बंद किए जा रहे हैं और इसको, यानी कि इस मुझे भी अपनी तरह कन्वेंशनल, मुझे भी अपनी तरह हिप्पोक्रेट बनाया जा रहा है कि हम, मैं मुनाफिक बन जाऊं, इनकी तरह बन जाऊं। नाम सिल्क वीट, मिल्क वीट सिल्क, मैं अब एक पौधे की तरह हूं। द बीज विल नॉट नोटिस, मुझे भी बीज अब नोटिस नहीं करेंगी, मैं छुप गई हूं। मीन टू से मैं हिप्पोक्रेट हो गई हूँ, नेचुरल चीज़ें अब मेरे ऊपर अटैक नहीं करेंगी। दे विल नॉट स्मेल माई फेयर, माई फेयर, माई फेयर, अब वो बीज जो हैं मेरे खौफ को स्मेल नहीं कर पाएंगी। हम अक्सर कहते हैं बीज अगर हों तो उससे भागा जाए तो वो पीछे आ जाती हैं, डॉग है उससे भागा जाए तो वो काट लेता है, तो वो हमारे फेयर को जान लेता है डॉग या बीज। तो कहती है अब मैंने डोंगरी पहन ली है, मैंने कपड़े ऊपर ओढ़ लिए हैं, मैं कन्वेंशनल हो गई हूँ, खौफ तो मेरे अंदर है लेकिन इस खौफ को अब वो पहचान नहीं सकेंगे, जज नहीं कर सकेंगे। विच इज़ द रिएक्टर नाउ, अब इन तमाम में से रिएक्टर कौन सा है, तमाम ने तो वेल पहन ली है। इज इट दैट मैन इन ब्लैक, ये जो काले कपड़ों में मलबूस है, मातमी लिबास में मलबूस है। विच इज़ द मिड वाइफ, इज दैट हर ब्लू कोट, जो ब्लू कोट के अंदर है। Everybody is nodding a skirt black head, हर एक अपना चौरस ब्लैक हेड वो नोड कर रहा है, हिला रहा है। देयर नाइट्स इन विजोर्स, अपने हेलमेट के अंदर ये जंगजू नजर आते हैं। ये हैं तो रिएक्टर मिडवाइफ आम लोग, लेकिन ये काम जो कर रहे हैं, जिस तरह के लिबास पहने हुए हैं, ये जंगजू से कम नहीं, कातिल हैं, गासिब हैं, जालिम हैं ये। ब्रेस्ट प्लेट्स ऑफ चीज क्लॉथ नॉटेड अंडर द आर्मपिट्स, और ब्रेस्ट प्लेट्स वो जो प्लेट होती है लोहे की, चीज़ क्लॉथ वो थिन कपड़ों की बनी हुई प्लेट है जो कि मेरी बाजुओं के नीचे, मेरी बगलों के अंदर, आर्मपिट्स के अंदर बांधी जा रही है, यानी कि उसको ड्रेसअप किया जा रहा है। देयर स्माइल्स एंड देयर वॉइसेस आर चेंजिंग, अब इनकी आवाज़ें बदल रही हैं, जिस तरह के किसी बकरे को ज़िबा करने वाले लोग होते हैं, वो पहले पहल क्या कहते हैं, फिर तैयारी करते हैं, छुरियाँ तलवारें उठा लेते हैं, फिर उनकी आवाज़ें तब्दील होने लगती हैं और फिर किसी चीज़ को मार देते हैं। सेम लाइक ऐसा ही कुछ होने वाला है। आई एम लेट थ्रू अ बीन फील्ड, मैं बीन फील्ड के अंदर से गुजर रही हूँ। स्ट्राइप्स बीन फील्ड, ये बीन फील्ड बीन्स का खेत है, फ्लावर्स का खेत है, उसके अंदर से गुजर रही है। स्ट्राइप्स ऑफ टिन फॉल विंकिंग लाइक पीपल, और यहाँ पर मेरे सीने पर जो प्लेट मौजूद है टिन की, वो चमक रही है, झलक रही है। फीदर डस्टेड फैनिंग देयर हैंड्स इन सी ऑफ बीन फ्लावर्स, ये बीन के फूलों का पूरा एक समंदर है, यानी कि खेत को कह रही है, और यहाँ पर वो अपने हाथ लहराते हुए जा रहे हैं, फूलों के ऊपर हाथ बखेरते हुए जा रहे हैं, टच करते जा रहे हैं फूलों को। क्रीमी बीन फ्लावर्स विद ब्लैक आइज, अब ये बीन फ्लावर्स किस तरह हैं, एंड लीव्स लाइक बर्ड हर्ट्स, इनके पत्ते इस तरह के हैं जैसे पान का पत्ता होता है लेकिन उसके अंदर एक सुराख सा हो,
इस तरह से महसूस होता है। तो कहती है कि ये पत्ते हैं और इसके ऊपर ऐसा लगता है जैसे दो आँखें हों, निशान डॉट पड़े हुए हैं ब्लैक, तो जैसे दो आँखें हों। ये फूल के पत्ते जो हैं इन पर ऐसे जैसे कि आँखें हों और इनके दिल में जैसे सुराख हो। तो ये क्या चीज़ डिटरमाइन करती है? पता चलता है कि पोइट्रेस का हार्ट इंजर्ड है, वो जब भी किसी अच्छी खूबसूरत चीज़ को देखती है तो उसको भी सिंबलाइज ऐसी चीज़ से करती है जो इंजर्ड हो। तो बोर्ड हार्ट का यहाँ पर बड़ा स्ट्रांग इमेज इस्तेमाल किया है। इज इट ब्लड क्लॉट्स? फिर दोबारा वही बात, कहते ये ब्लड क्लॉट्स हैं, ये खून के कोई धब्बे हैं। द टेंड्रल्स आर ड्रैगिंग अप द स्ट्रिंग। टेंड्रल्स वो टेंडर ब्रांचेस ड्रैगिंग खींच रहे हैं दैट स्ट्रिंग, इस स्ट्रिंग में से, तार में से। मीन के टहनी जो है ऐसे लगती है टहनी के ऊपर फूल लगा हुआ है, ठीक है, फूल के नीचे जैसे डंडी होती है छोटी सी। वो कहती है कि ये डंडी के अंदर से जो फूल निकला हुआ है दरअसल ऐसे लगता है डंडी के अंदर से जैसे खून को खींच कर ऊपर एक क्लॉट बना दिया गया। नो नो इट इज स्कारलेट फ्लावर्स। नहीं नहीं, ये तो खूबसूरत रेड फूल हैं। दैट विल वन डे बी ईटेबल, जो एक दिन ईटेबल हो जाएंगे, खाने के काबिल हो जाएंगे। मीन टू से दैट कि ये जो फूल हैं दरअकीकत ये खून के धब्बे हैं जो टेंड्रल में से निकल रहे हैं और एक दिन लोग इसे खा जाएंगे। मीन के मैं भी, मेरे अंदर से भी जो चीज़ें निकल रही हैं, जो बातें निकल रही हैं, वो फ्लावर्स की तरह हैं, लेकिन वो फ्लावर्स ऐसे जैसे खून के धब्बे हों और लोग इन धब्बों को एक दिन देखेंगे और एक दिन इन धब्बों को खा जाएंगे। मीन की जिस तरह उसने कहा था जिस तरह मेरी ख्वाहिशात मुझे डस लेंगी, इसी तरह मेरे अंदर के रिफ्लेक्शन भी एक दिन लोग इनको खा जाएंगे, लोग इन पर टूट पड़ेंगे। नाउ दे आर गिविंग मी फैशनेबल वाइट स्ट्रॉ इटालियन हैट। अब मुझे ये दे रहे हैं वाइट कलर का फैशनेबल एक स्ट्रॉ, तिनकों से बना हुआ इटालियन हैट, इटली का स्टाइल का हैट दे रहे हैं। हैट किस चीज़ का सिंबल था? पहले उसने कहा था एंशिएंट हैट, हैट किसी डिस्गाइज का, हैट किसी अपने आप को छुपाने का सिंबल है। तो ये इटालियन हैट है, इटली का है। इटली के अंदर क्या है? रूम है। रूम के अंदर क्या है? कैथोलिक चर्च है। कैथोलिक चर्च क्या है? एंशिएंट है। एंशिएंट है, कन्वेंशनल है, रिवायती है। तो मुझे ये भी रिवायती बना रहे हैं, कन्वेंशनल बना रहे हैं, एंशिएंट बना रहे हैं। कहते हैं तो है 20वीं सदी की, लेकिन हैट पहन इटालियन, हैट पहन 2000 साल पुराना, कैसे पहनूं मैं वो? ये तो मुनाफ़कत है, मैं उस सदी की नहीं हूँ। मैं वो कहूँ, ये मुझे पहना रहे हैं कि तू ये हैट पहन ले, ये ज़रूरी है क्योंकि हम बी रिप्लेस करने जा रहे हैं, तो कहीं तुम्हें बीज डस ना लें, यानी कि ख्वाहिशात तुम्हें डस ना लें, यानी कि तुम्हारी जदीद ख्वाहिशात तुम्हें डस ना लें, व्हाटएवर। तो यहाँ पर ये सामने आई बात कि पोएट्रेस को कहती है कि मुझे ये पुराना कन्वेंशनल बना रहे हैं। एंड अ ब्लैक वेल दैट मोल्ड्स टू माई फेस, और मेरे चेहरे के गिर्द इन्होंने एक काला कपड़ा लपेट दिया है। They are making me one of them. ये मुझे अपनों में से एक जैसा बनाने जा रहे हैं, जिस तरह ये रिवायती हैं, ये ओल्ड वार ने, ये पुराने हैं, जिस तरह ये मुनाफिक हैं, मुझे वैसा मुनाफिक बनाने जा रहे हैं। मुझे नेचुरल नहीं रहने दे रहे, मुझे वेल पहना रहे हैं, मुझे एंशिएंट हैट दे रहे हैं, इटालियन हैट दे रहे हैं। Is it the hawthorn that smells so sick? क्या ये खुशबूदार झाड़ियाँ हैं जो इतनी बीमार खुशबू दे रही हैं? क्योंकि पोइट्रेस का अंदर जो है सारा इंजर्ड है, वो अंदर से सिक है। द बैरन बॉडी ऑफ हॉथोर्न, ये खुशबूदार झाड़ी की जो बैरन बॉडी है, ये जो बैरन मुरझाई हुई जो झाड़ी है, एथराइजिंग इट्स चिल्ड्रन, इसने भी शगुफे निकाले हुए हैं, इसके ऊपर भी कुछ फूल लगे हुए हैं। तो उसने अपने आप को बैरन बॉडी कहा है, उसे अपने आप को बैरन
एक खुशबूदार झाड़ी कहा है जो बैरन है, बंजर है जो, लेकिन उसके बच्चे भी हैं। अच्छा जी, इज इट सम ऑपरेशन दैट इज टेकिंग प्लेस। अब आपका पोएम असल में शुरू हो रही है ना, ठीक है, जो हैपनिंग एक्शन है वो शुरू हो रहा है पोएम का। क्या कोई ऑपरेशन होने जा रहा है, सवाल करते, शी इज कन्फ्यूज, ये लोग मुझे कहाँ लेकर जा रहे हैं, कोई काम करना है, कोई एक्शन है जो होना है। इट इज़ द सर्जन माई नेबर्स आर वेटिंग फॉर, क्या मेरे नेबर्स किसी सर्जन का इंतज़ार कर रहे हैं, किसी कोई ऑपरेशन हो रहा है, कोई चीर फाड़ होने वाली है और कोई सर्जन है जो आ रहा है और सारे देख रहे हैं। दिस ऑपरेशन इज इन अ ग्रीन हेलमेट, और यहाँ पर एक दियो, एक जिन, एक घोस्ट टाइप का पर्सन है जिसने ग्रीन हेलमेट पहना हुआ है। ग्रीन सर पर कपड़ा किसने बांधा होता है, सर्जन ने ऑपरेशन के दौरान, ठीक है, जो चीर फाड़ करता है, कहते हैं ये एक हेलमेट है ग्रीन कलर का। शाइनिंग ग्लव्स एंड वाइट सूट, शाइनिंग ग्लव्स हैं और वाइट सूट है। इज इट द बुचर, आए हाय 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 हाय, पहले कहते सर्जन है, फिर कंफ्यूज हो गई है, सोच रही है, कहती इज इट द बुचर, क्या ये कोई कसाई है। द ग्रोसर, क्या ये लेन देन करने वाला, चीजें बेचने वाला, सौदेबाजी करने वाला कोई शख्स है, एजेंट है, ब्रोकर है। द पोस्टमैन, क्या कोई शॉकिंग खबर देने वाला पोस्टमैन है, कोई पैगाम देने वाला पोस्टमैन है, क्या ये कोई गॉड से पैगाम ले आने वाला है, ये कौन है। समवन आई नो, क्या कोई ऐसा जिसे मैं जानती हूं, मेरे अपनों में से कोई एक है, मेरा जानने वाला कोई है। आई कैन नॉट रन, आई एम रूटेड एंड द गर्ल्स हर्ट्स मी, और मैं भाग नहीं सकती, मैं जकड़ी हुई हूं, मैं कहीं नहीं जा सकती, मैं रूटेड हूं इस जमीन के ऊपर, मैं मुझे शैकल्ड कर दिया गया है, मुझे बांध दिया गया है, मैं जहाँ जाती हूँ मेल डोमिनेंट सोसाइटी है, इन्हीं लोगों की अथॉरिटी है, पोप की अथॉरिटी है, ब्रोकर की अथॉरिटी है, हर कोई हमारा लेन देन कर रहा है, यहाँ पर कसाई मौजूद हैं, यहाँ पर डोमिनेंट लोग मौजूद हैं और मैं यहाँ फंस गई हूँ, मैं यहाँ रूटेड हो गई हूँ, मैं यहाँ से नहीं भाग सकती, ऐसे नहीं भाग सकती जिस तरह के डॉल्स हाउस में इप्सन का कैरेक्टर नूरा नहीं भाग सकती थी, जर्मनी में, ठीक है, अमेरिका में तो वो उसने कहा कि आई एम लिविंग, मैं जा रही हूँ, स्टेज से आगे निकल गई, लेकिन जर्मनी में जब गई तो वहाँ के लोग बड़े डोमिनेंट थे और मेल डोमिनेंट सोसाइटी थी, उसने कहा नहीं, उसने कहा मैं निकलूंगी स्टेज से बाहर तो ये स्टेज को आग लगा देंगे, मुझे गोली मार देंगे ये ऑडियंस, तो रूटेड थी वहाँ पर, वो वहीं बैठ गई थी। She is saying the same thing. I cannot run. पूरी वैमन को रिप्रेजेंट कर रही है। I cannot run. I am rooted. And a gorse hurts me. और मुझे ये bushes मुझे तकलीफ दे रही है। With its yellow purses, अपने येलो फूलों के साथ, its spiky armory, और उसके ऊपर sharp edges हैं, इसके ऊपर कांटे लगे हुए हैं। I could not run without having to run forever. मैं नहीं भाग सकती सिवाय एक ऑप्शन के, मैं हमेशा हमेशा के लिए भाग जाऊं, मर जाऊं। हाँ, अब हम ही मर मिटें तो कोई बात बने, तुमसे तो कोई राह निकाली नहीं जाती। ओ किस तरह था, इसलिए भी मेरी आंख से लाली नहीं जाती, कोई रात जो तेरी याद से खाली नहीं जाती। अब हम ही मर मिटें तो कोई बात बने, तुमसे तो कोई राह निकाली नहीं जाती। तो वो कहती है मैं हमेशा हमेशा के लिए चले जाऊं तो बात ठीक है। द वाइट हाइव इज स्नग एज अ विर्जन, ये वाइट कलर का जो हाइव है, छत्ता है, शहद की मक्खियों का छत्ता, वो कहता है ये बिल्कुल इनोसेंट है, स्नग है, विर्जन की तरह है, विर्जन मुकद्दस, मुकद्दस है। सीलिंग ऑफ हर ब्रॉड सेल्स, और ये अपने सेल्स जो है, ब्रॉड सेल्स जो है वो, अच्छा इसके अंदर छोटे छोटे
सेल बने हुए हैं, छोटे छोटे सुराख हैं या छोटे छोटे छत्ता बना होता है, जिस तरह हर हनी एंड क्वाइटली हमिंग, और फिर यहाँ पर हनी मौजूद है और ये क्वीन बी की हनी है और वो यहाँ पर हमिंग कर रही है, स्मोक रोल्स और यहाँ पर स्मोक फेंका जाता है, एंड स्कार्स इन द ग्रोव, और ग्रोव के अंदर जंगल के अंदर वो कपड़े को लहराया गया है, द मिड ऑफ द हाइव थिंक्स दिस इज़ द एंड ऑफ एवरीथिंग, और हाइव के अंदर चीज़ें जो हैं ये पूरी दुनिया का एंड है। इस सेंटेंस की आप डेप्थ में जाने की ज़रूरत नहीं है, बिकॉज देट इज़ पर्सनल कि वो हाइव किस तरह मिड ऑफ द वर्ल्ड है, पोइट्स को ऐसे लग रहा है। हेयर दे कम द आउटराइडर्स, बैरूनी मक्खियाँ यहाँ पर आती हैं, ऑन देयर हिस्टोरिकल इलास्टिक्स, और वो बड़ी हिस्टोरिकल बड़ी पजलिंग कंडीशन में हैं, परेशान हाल हैं ये मक्खियाँ जो बाहर से आ रही हैं। इफ़ आई स्टैंड वेरी स्टिल, अगर मैं बिल्कुल बेहिस्सु हरकत ठहरी रहूँ, दे विल थिंक आई एम काउ पार्सली, वो सोचेंगी कि मैं कोई पौधा हूँ, प्लांट हूँ, कोई काउ पार्सली हूँ, आ गोलीबल हेड, जो एक पागल सर वाली हूँ, अनटच्ड बाय देयर एनी मॉइस्टी, और मैं उनकी करेज से अनटच रहूँगी, अच्छा फूल रहूँगी। अच्छा, मीन टू से जिससे पहले उसने कहा था कि मैं ट्री बन जाऊंगी अराइवल ऑफ द बी बॉक्स में तो बीज मेरा नोटिस नहीं करेंगी, इसी तरह यहाँ पर भी वो कह रही है कि मैं एक प्लांट की तरह हूँ, बेस और कट्ठरूँगी और ये मुझे नोटिस कोई नहीं करेगा। नॉट इवन नोडिंग, कोई भी सर को जुम्बिश नहीं, द परसनेज इन अ हेजरो। अब इस बाउंड्री के साथ, इस रोड के साथ, इस जगह पर हम ठहरे हुए हैं, कोई हरकत नहीं है। द विलेजर्स ओपन द चैम्बर्स, विलेजर्स चैम्बर को खोलते हैं, मीन के बी बॉक्स को खोलते हैं, दे आर हंटिंग द क्वीन, वो क्वीन को मार रहे हैं। इज शी हाइडिंग, क्या क्वीन अपने आप को छुपा रही है। इज शी सीटिंग हनी, क्या वो हनी बना रही है या हनी के ऊपर है। शी इज़ वेरी क्लेवर, ये बहुत चलाक है। अब इस सेंटेंस में उसने कहा है, जब इतनी बड़ी अथॉरिटीज़ आ गई हैं और वो बीज को मार रही हैं, बी को मार रही हैं, क्वीन बी को, तो क्वीन बी क्या कर रही है, रिएक्शन में अपने आप को हाइड कर रही है। क्या वो अपने आप को हाइड कर सकती है, लेकिन वो कह रही है कि शी इज़ वेरी क्लेवर, अपने ताई हर औरत समझती है कि शी इज़ वेरी क्लेवर और वो हाइड कर रही है, बहुत कुछ जानती है, लेकिन अथॉरिटीज जानती है कितना कुछ जानती है और कितना कुछ कर सकती है। शी इज़ रूटेड और ये हंट ही होनी है, इसके बस में कुछ भी नहीं है। दैट वाज द टोटल कंडीशन ऑफ सिल्विया प्लेच व्हेन वी विल वाज कमिंग एंड रिप्लेसिंग हर, और अथॉरिटीज मौजूद थी जो इस काम को कर रहे थे। ठीक है, तो ये लाइन बड़ी सेंट्रल लाइन है कि वो अपने आप को, ये रिएक्शन है कि वो उसने क्या रिएक्शन दिया। फिर कहती है शी इज़ ओल्ड ओल्ड ओल्ड, ये भी बहुत कदीम है, पुरानी है। शी मस्ट लिव अनदर ईयर, इसको एक साल तो और रहना चाहिए। एंड शी नोज इट, और वो इस चीज़ को जानती है कि उसे कुछ अर्सा और यहाँ रहना चाहिए। क्विटिस ने ये क्यों कहा, दैट इज़ क्वाइट पर्सनल, कि क्यों रहना चाहिए एक साल, अंदाज़ा कर सकते हैं, इसलिए कि बस ये वैमन समझती है कि उसे मज़ीद भी रहना चाहिए इसी कंडीशन में। वाइल इन देयर फिंगर जॉइंट सेल्स द न्यू वर्जन्स, उनके जो हाइव है शहद का, मक्खियों का छत्ता है, उसके अंदर छोटे छोटे सुराख होते हैं वाइट कलर के, ये उसकी बात की गई है कि उसके अंदर छोटी छोटी मासूम और भी मक्खियाँ मौजूद हैं, शायद वहाँ पर वो बच्चे देते हैं, कोई इस तरह का सीन भी होता है। ड्रीम ऑफ अ ड्यूल, दे विल विन इनएविटेबली, हाँ दो बो लड़ाई होगी लेकिन ये ख्वाब है, ऐसा होगा नहीं, शायद हो लड़ाई लेकिन ये लोग दे विन, ये लोग जीत जाएंगे इनएविटेबली, ये अवॉइडेबल है ही नहीं, अनअवॉइडेबल है, गुंजाइश ही नहीं है कि ये ना जीते, ये जीत जाएंगे, क्वीन बी को रिप्लेस कर देंगे, क्वीन बी पिछली मार डालेंगे। अ कर्टन ऑफ वैक्स डिवाइडिंग देम, और कर्टन ऑफ वैक्स, वैक्स की कर्टन जो है ये डिवाइड कर रहा है सुराखों को, फ्राम द ब्राइड फ्लाइट, बस इसका मतलब यही है ब्राइड फ्लाइट,
कि वो हाइव के बारे में कुछ कहना चाहती है। पोइटस क्योंकि खुद ट्रांस में है, वो एक ऐसे मेंटल फिनोमेना में चल रही है, प्रोसेस में चल रही है, जहाँ पर वो वर्ड्स लाइंस कई ऐसी आ जाती हैं जिनमें वो पर्सनल हो जाती है। द अपफ्लाइट ऑफ द मर्डरेस इन टू द हेवन दैट लव्स हर, दैट इज पर्सनल एज वेल, कि ये मकतूला है, ये जन्नत में है और उसको मोहब्बत किया जाएगा, ये मोहब्बत करती है। द विलेजर्स आर मूविंग द विर्जन्स, और ये विलेजर्स इस विर्जन को मूव कर रहे हैं, हटा रहे हैं विर्जन्स को, छोटे छोटे और मक्खियों को। देयर विल बी नो किलिंग, अब मजीद कोई किलिंग नहीं होगी। द ओल्ड क्वीन डज नॉट शो हर सेल्फ, ये पुरानी क्वीन अपने आप को शो नहीं करेगी। इज शी सो अनग्रेटफुल, क्या ये पुरानी जो क्वीन है ये अपने आप को नहीं दिखाएगी, छुप जाएगी, क्या ये इतनी नाशुक्री है? क्यों कहा है नाशुक्री है? आई डोंट नो वाई, क्यों कहा है? मे बी जिस तरह लोग कहते हैं, अच्छा तुम शुक्र करो, इतना अर्थात तुम फिलहाल आदमी के घर में रही हो, उसने खाना पीना तुम्हें दिया है, क्या इसके लिए शुक्रिया अदा करे? कि जितना अर्सा है टेड ह्यूज ने उसे अपने पास रखा है, क्या उसका शुक्रिया अदा करे? आई डोंट नो। आई एम एग्जॉस्टेड, बहुत बड़ी लाइन्स हैं ये, इसलिए प्लेथ की हिस्ट्री में, लाइफ में, बायोग्राफी में इसे अंडरलाइन कीजिए। आई एम एग्जॉस्टेड, मैं बिल्कुल थक गई हूँ, बिल्कुल थक गई हूँ। अब उसने जो ट्रेवल किया है, जो उसने दिखाया है कि उसको रिप्लेस किया जा रहा है, जो रिएक्शन दी है, उस रिएक्शन के अंदर देते देते शी कह रहे मैं थक गई हूँ उन चीज़ों से। तो ये पूरी वैमन को, पूरी दुनिया की वैमन को रिप्रेजेंट करती है कि वैमन जो है इस वक्त वो बायूस और थक गई है। 20वीं सदी के मिड की बात कर रहे हैं हम, ये 21वीं सदी है। अब वो बात नहीं है, इन्हीं राइटर्स की वजह से वो बात नहीं है। अब वैमन इतनी एग्जॉस्टेड नहीं है, सिवाय पाकिस्तान, बांग्लादेश, इंडिया और अफगानिस्तान को छोड़कर दुनिया में औरत बहुत आगे जा चुकी है। हाँ, वो इन्हीं राइटर्स की वजह से, इन्हीं राइटिंग्स की वजह से। तो यहाँ पर उसने मायूसकुन रवैया दिया, आम एग्जॉस्टेड, कई कई पहलू में ये देखा जा सकता है, उसकी पर्सनल लाइफ में देखा जा सकता है, उसकी प्रोफेसी में देखा जा सकता है, उसकी डेथ में देखा जा सकता है, सुसाइड में देखा जा सकता है, उसकी रिप्लेसमेंट में देखा जा सकता है, पूरी दुनिया की वैमन की कंडीशन में देखा जा सकता है। ये लव्स तीन जो वर्ल्ड है, बहुत बड़े वर्ल्ड हैं। पिलर्स ऑफ वाइट इन ब्लैक आउट ऑफ नाइव्स, कहती है एक वाइट कलर का पिलर है, मीनार है, सामने नाइव्स हैं और ब्लैक कलर के नाइव्स हैं, खंजर हैं, तो वो खंजर मेरे ऊपर आ रहे हैं, ये ब्लैक नाइव्स यानी कि ये बीज के डंग हैं, स्टिंग हैं उनके, और ये वाइट कपड़ों में मलबूस है। तो इमेज देखे कैसा बनता है कि इतने ज़्यादा खंजर मेरे ऊपर पड़े, मैं वाइट कपड़ों में हूँ, और कहती है आई एम द मैजिशियंस गर्ल, मैं मैजिशियन की लड़की हूँ, मैं जादूगर की बेटी हूँ, हु डज नॉट फ्लिंच, जो अपनी जगह से हटेगी नहीं। मीन टू से जिस तरह उसने एंड पर पिछली पोएम में कहा था अराइवल ऑफ द बी बॉक्स में कि नेक्स्ट डे आई विल बी स्वीट गॉड, वैसा कॉन्फिडेंस मैजिशियंस गर्ल। और मैजिशियन गर्ल से मुराद उसका बाप, क्योंकि बी कीपर था, बीज का डॉक्टर था, तो मैजिशियन था बीज का, तो मैं उसकी बेटी हूँ, आई विल नॉट फ्लिंच, मैं हटूंगी नहीं, मैं यहीं ठहरी रहूंगी। द विलेजर्स आर अनटाइंग देयर डिस्गाइजेस, और विलेजर्स अपने नकाब उतार रहे हैं, हेलमेट उतार रहे हैं, दे आर शेकिंग हैंड्स, वो हाथ मिला रहे हैं, क्योंकि जिस शादी के बाद हाथ मिलाए गए होंगे, वीविल को लाया गया होगा, सब ने मुबारकबादें दी होंगी, टास्क कंप्लीट हो गया है, वैसे ही कुछ हो रहा है। Whose is that long white box in the grove? ग्रोव के अंदर, इस छोटे से जंगल के अंदर, ये वाइट कलर का ये जो बी बॉक्स है, उसने उसको कहा है ये वाइट बॉक्स कफन की तरह, ताबूत की तरह, लाशे के कवर की तरह, ये ताबूत किसका है? उसने उस बॉक्स को अब ताबूत कह दिया है। What have they accomplished? Why am I cold?
इन्होंने क्या चीज़ मुकम्मल की है, मैं क्यों ठंडी हो गई हूँ, डेथ में चली गई हूँ, डेड हो गई हूँ। यानी कि दे हैव कम्प्लीटेड अ टास्क। जो क्वीन भी रिप्लेस की गई है वो क्वीन भी सिल्विया प्लेथ खुद थी, सिल्विया प्लेथ की अपनी मौत थी, वो मौत वो सुसाइड है जो उसने वीवल के वीवल जब रिप्लेस हो गई थी, सॉरी सिल्विया जब रिप्लेस हो गई थी, वीवल आई है उसके बाद वो लीड किया उसने सुसाइड की तरफ। ये वो सारी प्रोफेसीज आ रही है कि मैं, इन्होंने मुझे मारा है, रिएक्टर ने, विलेजर्स ने, सेक्सटन ने, मिडवाइफ ने, मेरी जैसी एक औरत ने मुझे मारा है। ठीक है, सो दैट वाज द सिल्विया प्लेथ बी मीटिंग। माय फोन नंबर इज 0333-4655-305 एंड नाउ देयर इज आल्सो वन मोर अनाउंसमेंट। वी हैव स्टार्टेड अ स्कूल। मैंने जो स्कूल का ड्रीम बनाया था एक साल पहले, वो स्कूल हमने लॉन्च किया है, शेड्रिक ब्रिज स्कूल, जिसके अंदर हमारा मोटो ये है कि वालदैन 16 साल तक बच्चों को ना पढ़ाएं, बल्कि उनके बच्चे जब मैट्रिक करें तो मैट्रिक के दौरान ही अर्निंग करना सीख लें, लैपटॉप पर, आईटी के ज़रिए, सॉफ्टवेयर्स के ज़रिए, कंटेंट राइटिंग के ज़रिए, यानी कि वो इंडिपेंडेंट हो जाएं, अपने पांव पर खड़े हो जाएं, ऐसा स्कूल जिसके अंदर उनको बकायदा अर्निंग की ट्रेनिंग दी जाए, बिजनेस सिखाया जाए कि चाइना से क्या चीज़ आती है, कहाँ बेची जाती है और घर बैठ के ख़रीदी जाती है और घर बैठ के बेची जाती है, वो बिज़नेस सिखाए जाए उन्हें, उन्हें बिज़नेस सिखाए जाए। उसके अलावा उनको कॉलम राइटिंग सिखाई जाए कि किस तरह वो कॉलम लिख सकते हैं न्यूज़पेपर में। उसके अलावा उनको एक्सरसाइजेज सिखाई जाएँ कि हार्ट की एक्सरसाइज क्या होती है, किडनीज़ की एक्सरसाइज क्या होती है, आइज़ की एक्सरसाइज क्या होती है, ताकि ये जो मेला लगा हुआ है मेडिकल स्टोर्स के ऊपर, एंड द आने वाली जनरेशन इस मेले में शामिल ना हो। उनको प्रैक्टिकली सिखाया जाए कि एक्सरसाइज का मतलब क्या है, कौन सी एक्सरसाइज आपके गले के लिए, कौन सी एक्सरसाइज आपके कान के लिए, कौन सी आपके घुटनों के लिए, ताकि वो एक सेहतमंद जनरेशन बने। उसके अंदर उनको पॉलिटिक्स सिखाई जाए, बहुत ही आसान अल्फाज में उनको ये सियासी जो मैदान लगा हुआ है इसका शऊर देना चाहिए, ताकि वो भेड़ बकरियां बनकर सामने ना आए। लेकिन ये सारा काम इंतहाई आसान तरीके से कराया जाए, ना सिर्फ वो मैट्रिक करें तो मैट्रिक में वो टॉपर्स में से एक हों, बल्कि वो एक कम्प्लीट शख्सियत हों, सर्टिफिकेट के साथ उनकी शख्सियत भी कम्प्लीट हो, वो खुद अर्न कर रहे हों, वो खुद अपनी हेल्थ के बारे में जानते हों, वो बिजनेस जानते हों, वो राइटिंग जानते हों, यानी कि हम उसे कंप्लीट एक शख्स स्कूल में बना दें। ये हमारा मोटो है, ताकि पेरेंट्स हैप्पी हेल्दी हो जाएं, पेरेंट्स का बर्डन लेस हो जाए, और पेरेंट्स जो इतनी ज़्यादा पैसा खर्च करते हैं, मेहनत करते हैं बच्चों के ऊपर, उनको थोड़ा रिलीफ मिल सके। सो नाइस ऑफ यू, टेक वेलकम रिजल्ट। और ये 210 मदीना ब्लॉक अवान टाउन लाहौर, दिस इज़ द एड्रेस ऑफ शेड्रिक ब्रिज स्कूल।